सब्सक्राइब करें मेडिसिन जानकारी को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मेडिसिन जानकारी के चैनल में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेके आए कॉपड्रिल कप फार्मूला या फिर कॉपड्रिल कप सिरप्स। कॉपड्रिल कप सिरप्स का क्या यूज़ है, कब इसको यूज़ किया जाता है, कितने दिन यूज़ किया जाता है, यूज़ करने से आपको क्या बेनिफिट होता है, यूज़ करने से आपको क्या साइड इफेक्ट होते हैं, इसके अंदर क्या क्या इंग्रीडियंट्स या मॉलिक्यूल्स या कंपोजिशन डालेंगे और ये किस प्रकार काम करता है और इसका डोज और ड्यूरेशन कितना होना चाहिए। तो कॉपड्रिल कप सिरप्स के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहे। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किए या फिर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन को प्रेस कर दिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। शुरू करते हैं कॉपड्रिल कप फार्मूला, जो कि हमारे पास 100 ml का बॉटल है, जिसकी एमआरपी की बात करें तो इसकी एमआरपी 100 रुपीज़ यानी कि 100 रुपये के करीब इसकी एमआरपी है। कॉपड्रिल कप सिरप्स को हीलियोस फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक दामसेंस कंपनी है और बहुत सारे एलोपैथिक्स मेडिसिन भी बनाती है। कॉपड्रिल कप सिरप्स के अंदर इंग्रेडिएंट्स या मॉलिक्यूल्स या कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर कंपोजिशन से डाइपीन हाइड्रामाइन साइटोक्लोराइड्स IP 14.08 mg, अमोनियम क्लोराइड्स IP 138 mg, सोडियम साइट्रेट्स IP 57.03 mg इसके अंदर डाले गए हैं, यानी कि इसके अंदर डाइपीन हाइड्रामाइड हाइड्रोक्लोराइड्स, अमोनियम क्लोराइड्स और सोडियम साइट्रेट इसके अंदर डाले गए हैं। कॉपड्रिल कप सिरप्स का यूज़ के बारे में बात करें तो इसका यूज़ बलगम वाली खांसी के इलाज में इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि सरल भाषा में बताए तो अगर आपको कफ है या फिर कोल्ड है या फिर शोर तरट है, यानी कि आपको खांसी आ रही है, फिर सर्दी आ रहा है या फिर आपको गले में कुछ खराश है, यानी कि आपको गले में वगैरह दर्द है, तो इसको यूज़ करने से वो ठीक हो सकता है। यानी कि कॉपड्रिल कप सिरप्स को यूज़ करने से बेनिफिट मिलेगा कि अगर आपको बलगम वाली खांसी है तो इसको यूज़ करने से वो ठीक हो सकता है, या फिर आपको सर्दी वगैरह है या फिर आपको गले में कुछ खराश है तो इसको यूज़ करने से वो ठीक हो सकती है। कॉपड्रिल कप सिरप्स का डोज और ड्यूरेशन की बात करें तो इसका डोज और ड्यूरेशन अपने डॉक्टर की देखरेख में ले। कॉपड्रिल कप सिरप्स किस प्रकार काम करता है, कॉपड्रिल कप सिरप्स के अंदर 3 दवाई रहती है, यानी कि डाइपीन हाइड्रामाइड, अमोनियम क्लोराइड्स और सोडियम साइट्रेट्स, जो खांसी से राहत देता है। डाइपीन हाइड्रामाइड एक एंटी एलर्जिक्स दवाई है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आंखों से पानी गिरना या छींक आने की स्थिति से राहत पहुंचाता है। अमोनियम क्लोराइड्स एक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम यानी कि कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और श्वास नली से इसे बाहर निकालने में मदद करता है। सोडियम साइट्रेट्स एक म्यूकोलाइटिक्स है जो म्यूकोस यानी कि कफ को पतला तथा कफ कम चिपचिपा बनाता है और इस प्रकार से खांसी का बाहर निकलना आसान बनाता है। कॉपड्रिल कप सिरप्स आपको कोई भी मेडिकल या फार्मेसी या केमिस्ट में मिल जाएगा। कॉपड्रिल कप सिरप्स को यूज़ करने के पहले अपना जनरल फिजिशियन या फैमिली डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करिए, बाद में सिरप्स का इस्तेमाल करें। अपने मन से कॉपड्रिल कप सिरप्स का इस्तेमाल कभी भी नहीं करें। तो कॉपड्रिल कप सिरप्स के बारे में कुछ भी डाउट हो तो हमारी कमेंट सेक्शन में बताएं, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में मेल ID दिया है वहाँ पर बताएं। कॉपड्रिल कप सिरप्स का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन को प्रेस कर दिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियोस। यह वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए था। कोई भी कप सिरप्स का इस्तेमाल करने के पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें।